हेलो दोस्तों, आज लेकर आया हूँ लोप्पो NK1800 कीबोर्ड दिखाने वाला हूँ। देखते रहिए, ये कीबोर्ड अभी अनबॉक्सिंग करने वाला हूँ। देखते रहिए, ये अच्छा वाला एक ब्रांड का ये कीबोर्ड है। ये कितना महंगी, कितना सुंदर और अच्छा प्राइस में ये कीबोर्ड बेस्ट है। इसके लिए मैंने ऑर्डर किया था, कल छोड़ के गया, लेकिन मैं घर में नहीं था तो एक आदमी निकाल लिया है। वो भी अभी तक अनबॉक्सिंग नहीं किया, मेरे के लिए रोक दिया है। अभी देखेगा, अनबॉक्सिंग करेगा, इसको कैसे देखने में कैसा है वो देखने के लिए मैं तो घर में जो भी सामान आता है मैं भी अनबॉक्सिंग करता हूँ। इसको देखेगा, अनबॉक्सिंग करेगा। ये प्राइस बेस्ट प्राइस में आता है। ये देखिए, हमारा कैंची कहाँ गया? कैंची नहीं थी क्या? इसको सीजर बोलते हैं। सीजर दिखेगा, इसको अनबॉक्सिंग करेगा। पहले काम नहीं दे रहा है, ज़्यादा महंगा नहीं है, लेकिन देखिए इसका जो ये बटन है, इसका अंदर क्या है ज़्यादा अच्छा है। ये बिल देख लीजिए, आप खरीद कर सकता है। बिल का नाम दिया, ये लोप्पो बोलते हैं, लोप्पो ना क्या बोलते हैं जिसको, ये उल्टा में लिख दिया। ये ब्रांड कहाँ कैसे बनता है ये पता नहीं। GST वगैरह कुछ भी लगा के दे दिया। काम करेगा दिखने में, वो दिखाऊंगा कीबोर्ड क्या क्या होती है। अच्छा है, ठीक है, आप भी खरीद कर सकता है। ये वाला मैं भी खरीद करता हूँ कि ये वाला कीबोर्ड आप ले लीजिए। निकाल लिया कि बहुत ही अच्छा होगा। थैंक यू, बाय बाय, टेक केयर। आपकी ये इसका प्राइस है, इसका बेस्ट प्राइस है। सब बेहतरीन देख कीबोर्ड लीजिए, दे दिया। देख लीजिए, तो ये आप बेस्ट प्राइस में आता है। ये मंगा सकते हैं और इस प्राइस में आएगा, लेकिन जो सामान है वो ज़बरदस्त में आएगा। चलिए, लूप कितना अच्छा है देख लीजिए, बढ़िया महंगा है। ठीक है।